الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعاقبة للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى عليه وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا توسر تمام بالخير. रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। हाउ आर यू माय डियर चिल्ड्रन? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। एम आई ऑडिबल? मेरी आवाज क्लियर आ रही है आपको? यस अल्हम्दुलिल्लाह। Okay, so let us start now. Today we are having our Diniyat preparatory class 12 and the topic for this week is who are angels? Farishte kaun hai? Okay, so today we are going to see some of the characteristics of angel. We will see in detail about some of the angels which Allah has sent to us with certain duties. Who are angels, what angels do, what they eat, how are they made up of, all these things today we are going to see in our lecture. So let us start. Before I start, I would like to give some of the instructions. Agar aapko kuch nahi samajh mein aa raha hai, in between you can stop and you can ask me the questions. अगर मेरी आवाज़ प्रॉपर नहीं आ रही है या बहुत टाइम तक मेरी आवाज़ नहीं आ रही है देन प्लीज लेट मी नो ओके सो दैट आई कैन चेक इट आउट ओके सो लेट अस बिगिन आई एम शेयरिंग माय स्क्रीन विद यू ऑल आई होप माय स्क्रीन इज विजिबल टू एवरीवन Okay, so the topic is who are angels? Farishte kaun hai? Okay. Firstly, we all know that there are five pillars of Islam, correct? You all might be knowing those five pillars of Islam, right? What is it? Can anyone tell me the five pillars of Islam? Namaz, Shahadat, Namaz. Roza, Zakat, and Hajj, right? Five pillars of Islam, correct? So there are six pillars of faith. Faith मतलब क्या होता है? ईमान. Being a Muslim, being a person who has faith in Allah and His messengers, हमारे लिए जरूरी है कि हम जो ईमान है उसके six pillars पर भी ध्यान दें. What are those six pillars? You can see in this picture. First is believe in God. Allah par yakin rakhna. Okay? The second is believe in angels. Farishto par iman lekar aana. Allah par iman lana. Farishto par iman lana. What is the third thing? Believe in God's revealed books. Whatever books the God has revealed, Allah has revealed. What is the book we got from Allah? That is Quran, correct? So the belief, Quran par iman lekar aana. The fourth pillar of faith is believe in the messengers of Allah. Humne isse pehle bhi lecture mein dekha hai when we were talking about prophets and messengers. Usme bhi humne dekha tha it being a Muslim, being a person jiske andar iman hai, uske liye zaruri hai ki wo Allah ke rasoolon par bhi iman lekar aaye. Wo jitne bhi rasool hai. Not only Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, बल्कि जितने भी रसूल हैं जो कुरान में मेंशन है या जिनके बारे में हमने सुना है नहीं भी सुना है being a person having faith, हमें ईमान लेकर आना है. The fifth thing is believe in the day of judgment. आखिरत के दिन पर यकीन रखना. This is also one of the pillars of faith. हमने जन्नत नहीं देखी, जहन्नम नहीं देखी, करेक्ट? हमें कोई पिक्चर नहीं पता है आखिरत का दिन कैसा होगा, कैसे सब इकट्ठा होंगे, क्या होगा क्या नहीं होगा, हमने कोई पिक्चर नहीं देखी है.
but still being a person having faith in Allah, having faith in His book, having faith in His angels, having faith in the messenger of Allah, it is also important for us to have faith on the day of judgment. And the last one is believe in predestination. Okay, all these are the six pillars of faith. So in six pillars mein aapne dekha, jaise aap log sab jante hai na, ke there are five pillars of Islam. और इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल होने का मतलब क्या है, वो पांचों चीजें हमें फॉलो करनी है. जब वो पांचों चीजें हम फॉलो करेंगे, देन वी आर कॉल्ड इट एज द पर्सन हु इज मुस्लिम. करेक्ट. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू बिलीव इन ओनली वन गॉड, टू वर्शिप ओनली वन गॉड, दैट इज अवर तौहीद. करेक्ट. वी आर ऑर्डर्ड बाय अल्लाह, इट इज फर्ज ऑन अस टू offer five daily prayers, that is namaz, that is the second pillar of Islam. The third one is roza. Roza, Ramzan ke roze bhi hum sab par farz hain. Correct. Zakat, it is very important for us to give charity, to give sadaqa, to give zakat. Correct. And the last one is to do hajj once in a year. It is, if we are having that much capacity, it is important for us to do hajj. These are the five pillars of Islam. Why are they called pillars? Pillars ka matlab kya hota hai? It makes the foundation strong. Aapne building dekhi hogi, building ka structure dekha hoga, right? Wo building kaise khadi hoti hai? Jab building ko construct kiya jata hai, to uske pillars mazboot kiye jate hain. Agar pillars mazboot honge, to hi building straight, tall khadi ho payegi. Correct? Wo bhi strong. तो इट इज इम्पॉर्टेंट, अगर हम इस्लाम में हैं, अगर हम मोमिन हैं, अगर हम अल्लाह पर यकीन रखते हैं, हम ईमान वाले हैं, तो हमें सारे पिलर्स को एक्सेप्ट करना होगा. एंड हियर आल्सो देयर आर सिक्स पिलर्स ऑफ फेथ, जिसमें से एक पिलर है बिलीव इन एंजल्स. अगर हम मुस्लिम हैं, हम अल्लाह पर ईमान लेकर आए हैं, तो इट इज इक्वली इम्पॉर्टेंट फॉर अस कि अल्लाह ने जो फरिश्ते भेजे हैं हमारे लिए, उन पर भी हम ईमान लेकर आए. Now we will see who are angels. ये तो हमें पता चल गया है कि हमें angels पर ईमान लेकर आना है. Now we will move forward and see who are angels. Angels in Islam. On the screen you can see. Allah subhanahu wa ta'ala has created many different type of creatures, and one of those creatures are called angels. Allah ta'ala ne bahut se creatures banaye, right? Allah ta'ala made humans, right? Allah ta'ala has made animals, birds, trees, flowers, and many other things. The whole moon, sun, day and night, all these are created by Allah. Who is our creator? It is Allah subhanahu wa ta'ala. Same way Allah has also created angels, जिनको हम मलिका कहते हैं in Quran. ठीक है, Quran में जहां भी angels का जिक्र आया है, angels का Arabic में, अरबी में जो translation है, that is called मलिका. We usually cannot see them. Can we see angels? Angels are just in our thoughts, correct? हमने कभी angels को देखा नहीं है. And why it is important, हमें इट इज इम्पॉर्टेंट कि हम गैप पर ईमान लेकर आए. गैप क्या है? जो हमने आज तक देखा नहीं है. वेदर इट इज एंजल, वेदर इट इज जहन्नम, वेदर इट इज जन्नत, ईच एंड एवरीथिंग. सो वी यूजुअली कैन नॉट सी द एंजल्स अराउंड अस, एंड दे आर मेड ऑफ प्योर लाइट, एज वी ह्यूमंस आर मेड अप ऑफ क्ले. बहुत जगह कुरान में मेंशन किया है अल्लाह ताला ने कि उन्होंने इंसानों को किस तरह से बनाया है. सेम वे इन कुरान और हमें बहुत सी हदीस से ये पता चलता है दैट एंजल्स आर मेड अप ऑफ लाइट. उनको किस चीज से बनाया गया है? दे आर मेड अप ऑफ लाइट. दे कैन नॉट डू व्हाटएवर, सॉरी, दे ओनली डू व्हाटएवर अल्लाह सुबहान व तआला टेल्स देम टू डू, और वो वही करते हैं. अनलाइक ह्यूमंस, हम क्या हैं? हम अपने दिल दिमाग के हिसाब से चलते हैं. बट इट इज नॉट सेम लाइक एंजल्स. Angels only do what Allah subhanahu wa ta'ala orders them to do, tells them to do, and they cannot ever disobey God. We humans, hum kya karte hain? Hum bhool jate hain, humse gunah hote hain. But who are angels? Angels cannot disobey Allah.
they cannot disobey Allah because unlike us humans, जैसे हमारी तरह नहीं है एंजल्स, हमसे बहुत अलग हैं। हम इंसान हैं, हम अपने हिसाब से काम भी करते हैं, हम जानते हैं कि क्या सही है क्या गलत है, कभी कभी फिर भी हमसे गुनाह हो जाता है, कभी कभी हम अपने पेरेंट्स को डिसोबे कर देते हैं, कभी हम अपने एल्डर्स को डिसोबे करते हैं, कभी हम अल्लाह सुबहाना व तआला को डिसोबे कर देते हैं। बट एंजल्स आर अनलाइक वी पीपल, एंजल्स डू वट अल्लाह सुबहाना व तआला ऑर्डर्स देम टू डू एंड दे कैन नॉट डिसोबे अल्लाह। दे हैव नो चॉइस ऑफ देयर ओन, उनके पास खुद की कोई चॉइस नहीं होती है, दे हैव नो फ्री विल। ओके, नेक्स्ट वी विल सी, दे प्रे वर्शिप एंड ग्लोरिफाई अल्लाह ऑल द टाइम। नाउ फरिश्तों का काम क्या है? सबसे पहले हम देखते हैं कि हम इंसानों का काम क्या है, हम क्या करते हैं, हम सोते हैं, ठीक है, हम उठते हैं, हम खाते हैं पीते हैं, हमारी जो स्टडीज है हम वो करते हैं, घर का काम करते हैं, देयर आर मेनी अदर थिंग्स, रिलेटिव से मिलने जाते हैं, पार्टीज अटेंड करते हैं, बहुत सारी चीजें हैं राइट हम जो करते हैं। बट एंजल्स आर अनलाइक वी ह्यूमंस, हमारी तरह नहीं है एंजल्स। एंजल्स का काम क्या है? हम इस दुनिया में आए हैं, हमारे पास दुनिया के बहुत सारे काम है, बट एंजल्स के पास सिर्फ एक काम है। फरिश्तों का क्या काम है? टू वर्शिप अल्लाह, वो अल्लाह की इबादत करते हैं, दे प्रे वर्शिप एंड ग्लोरिफाई अल्लाह ऑल द टाइम। बिलीव इन एंजल्स इज अ बिग पार्ट ऑफ आर फेथ, ये हमने पहले भी देखा, that it is one of the six pillars of faith. As Muslims, like the believe in one God and the many prophets, prophets of God too. Now here, see in this sentence, kya hai? Angels par believe karna, angels par iman lekar aana is also a big part of faith. Jaise hum Allah par iman laate hai, being a Muslim, being in Islam, humare liye zaruri kya hai? Allah par iman lana aur Allah ke rasoolon par iman lana. Same way, it is important for us to believe in the angels of Allah. There are some very special angels who are given extra special tasks by Allah. Now, angels are many. They are uncountable. Hum unko count nahin kar sakte. We can't even see them and we can't even count the number of angels. Correct? But some of the angels are very special. कुछ angels बहुत special हैं जिनको अल्लाह ताला ने कुछ special task दिया है. Okay? तो वो हम आगे देखेंगे कि वो कौन से special angels हैं और क्या उनको task दिया है अल्लाह सुबहान व तआला ने. Now see, again we will see who are angels. Allah the Almighty created various types of creatures. ये हमने पहले भी देखा कि अल्लाह ताला ने सब कुछ बनाया है. पूरी कायनात का मालिक कौन है? अल्लाह. Both visible and invisible. बहुत सी चीजें हमारे नजरों में विजिबल होती हैं, करेक्ट, लाइक द नेचर, लाइक ट्रीज, प्लांट्स, एनिमल्स, बर्ड्स, वी ह्यूमंस, वी ऑल आर विजिबल इन नेचर, करेक्ट, बट देर आर सम इनविजिबल, लाइक हम शैतान को नहीं देख सकते, हम जिन नहीं देख सकते, सेम वे वी कैंट इवन सी एंजल्स, हम फरिश्तों को भी नहीं देख सकते हैं। अ क्रिएशन वी कैन नॉट सी आर दी एंजल्स, जो जो अल्लाह का जो क्रिएशन है जिसको हम नहीं देख सकते, दोज हु आर इनविजिबल टू आर आईज, दे आर कॉल्ड एंजल्स। अल्लाह गिव देम स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स, अब उनके कुछ स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, जैसे एवरी क्रीचर ऑफ दिस वर्ल्ड इज हैविंग सम ऑफ द स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स, जैसे हम इंसान हैं, वी आर ऑल्सो द क्रिएशन ऑफ अल्लाह, हमारे स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? हम सोते हैं, जगते हैं, हम खा सकते हैं, हम बात कर सकते हैं, हम रो सकते हैं, हम हंस सकते हैं, राइट, हमें अल्लाह ताला ने दिमाग दिया है, दिल दिया है, आंखें दी हैं, वी कैन फील, वी कैन टच, ये सारी चीजें, दीज ऑल आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ह्यूमन बीइंग। ऐसे ही पेड़ पौधे, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? उनका रूट होता है, दे स्टार्ट ग्रोइंग, जब उनको हम वाटर डालते हैं, व्हेन दे गेट सनलाइट, उस दे स्टार्ट ग्रोइंग, दे ग्रो बिग, दे गिव अस फ्रूट्स, करेक्ट, they gave us food to eat, these are the characteristics of plant. The same way there are some of the special characteristics of angels as well. They do not eat, drink or sleep. This is one of the major and one of the important characteristics to know about angels is ki angels kha nahi sakte, pee nahi sakte aur wo so nahi sakte. They are not males or females like human beings. Ab hum human beings mein kya hai,
कुछ परसेंट ऑफ द पीपल आर मेल, राइट, सम ऑफ द परसेंट ऑफ द पीपल आर फीमेल, बट उनका कोई जेंडर नहीं होता है. अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक टू नोट अबाउट एंजल इज दैट दे डू नॉट हैव एनी जेंडर. ठीक है, दे आर मेड अप ऑफ लाइट, नूर, नूर से बने हैं. ठीक है, ये हमने पहले भी देखा. अल्लाह मेड एंजल्स फ्री फ्रॉम मेकिंग मिस्टेक्स एंड फ्रॉम कमिटिंग सिंस. दिस इज ऑल्सो अ वेरी मेजर कैरेक्टरिस्टिक एंड इम्पॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक टू नो अबाउट एंजल इज दैट दैट एंजल्स आर फ्री फ्रॉम मेकिंग मिस्टेक्स. एंजल कोई गलतियां नहीं करते हैं, कोई भूल नहीं करते हैं और कोई गुनाह नहीं करते. ये हमने पहले भी स्लाइड में देखा था दैट एंजल्स आर, एंजल्स डू वट अल्लाह कमांड्स देम टू डू. करेक्ट, जो अल्लाह ऑर्डर करते हैं खाली एंजल्स वही काम कर सकते हैं और वो अल्लाह ताला को कभी डिसओबे नहीं करते हैं, लाइक वी ह्यूमंस. मैंने आपको पहले भी बताया ना, हम इंसानों से तो गलतियां होती हैं, भूल होती है, हम बहुत सारी गलतियां करते हैं और गुनाह करते हैं, लेकिन एंजल्स आर अनलाइक वी पीपल. एंजल्स आर फ्री फ्रॉम ऑल द सिन, वो बहुत पाक है हर गुनाह से. ओके, नेक्स्ट, angels were created before humans. This is also a very important thing to know about angel is that angels are created by Allah before humans. Jab hum insano ko Allah ne paida bhi nahi kiya tha, uske pehle se hi angels ko Allah taala ne paida kiya tha. Allah created a large number of angels, only Allah knows their exact number. Now this is also a very important thing. क्या हम एंजल्स काउंट कर सकते हैं? एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू, एंजल्स आर काउंटलेस इन नंबर्स. हम एंजल्स कितने हैं, कैसे हैं, क्या है, हम उनको काउंट नहीं कर सकते. एंड द एग्जैक्ट नंबर्स आर द वन हु क्रिएटेड देम. अल्लाह ताला ने उनको क्रिएट किया है, उनको बनाया है, तो अल्लाह ताला ही उनके एग्जैक्ट नंबर्स जानते हैं. वी डोंट नो द एग्जैक्ट नंबर एंड वी कांट इवन फाइंड आउट द एग्जैक्ट नंबर ऑफ एंजल्स. ओके, now there are four famous angels. Now as I told you, we will see some of the angels, those who are given special characteristic, those who are given special task by Allah. And first of all we will see the four famous angels jinko Allah taala ne different task assign kiya hai. They are angel Jibrail alaihi salam, angel Mikail alaihi salam, angel Israfil alaihi salam and angel Israel alayhi salam. These are the four famous angels which have been assigned with a special or a particular task by Allah. Ab unko kya task assign kiya hai, why are they famous, special kya hai, wo hum aage dekhenge. Now first of all we will see about angel Jibrail alayhi salam. Jibrail is the best of all the angels. He conveyed revelation from Allah to messengers. Now, angels mein Jibrail alayhi salam is best of the angels. And what was the work of Jibrail alayhi salam? Kya task tha unka? That he conveyed revelation from Allah to the messenger. Wo wahi pahunchate the, correct? Jo Allah ka jo order rehta tha ya hukum rehta tha, Allah ki jo ayati thi wo रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक वो पहुंचाते थे. He gave मरियम अलैहि सलाम glad tidings that she would give birth to ईसा without a father. Now मरियम अलैहि सलाम को भी उन्होंने ये वही पहुंचाई थी that she is going to give birth to ईसा अलैहि सलाम without father. He was sent down with the holy Quran to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. उनको होली कुरान दिया गया था एंड ही वाज सेंट डाउन टू प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फॉर द फर्स्ट टाइम इन द केव ऑफ हिरा. केव, देयर इज अ केव कॉल्ड हिरा, उसमें पहली बार जो कुरान, द होली कुरान वाज सेंट टू प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाय जिब्राइल अलैहि सलाम एंड दे मेट इन द केव ऑफ हिरा. नाउ द नेक्स्ट वी विल सी अबाउट एंजल मिकाइल अलैहि सलाम. Angel Mikail alayhi salam is the angel assigned by Allah to move the clouds where Allah commands him. All the things, all the hawa, pani aur jo bhi cheeze hain unko move karne ke liye, ya hum keh sakte hain unko control Allah taala karte hain, but Allah taala commands Mikail alayhi salam to move them.
he has another angel who assist them. He is not doing this alone. There are other angels with him also, those who assist him. Next is Israfil. Israfil alayhi salam is the angel who will blow the trumpet on the day of judgment. Sur phukenge on the day of judgment. And Israel alayhi salam is the angel who removes the soul from people. When people die, Israel alayhi salam, what that angel does? He removes the soul from the people. These are the four famous angels. अभी मैंने आपको इन शॉर्ट में बताया है अबाउट दीज फोर एंजल्स. इन आवर नेक्स्ट प्रिपरेटरी क्लास हम लोग ये फोर एंजल्स के बारे में और ज्यादा पढ़ेंगे. ओके, मूविंग नेक्स्ट. देर आर टू मोर एंजल्स हु आर ऑलवेज सिटिंग विद अस. ओके, दो ऐसे फरिश्ते हैं जो हमेशा हर इंसान के साथ बैठे होते हैं. We should always be aware that there are two angels witnessing and writing in our book of deeds. Yes, to aap sabne suna hoga na ki there are two angels always sitting with us on our shoulders, one on the right shoulder and one of the left shoulders. To jo bhi hum acche kaam karte hain, all that is written by the angel which is sitting on the right shoulder, correct? And jo bhi hum bure kaam karte hain, बुरे अमल करते हैं, वो छोटा से छोटा हो, बड़ा से बड़ा हो, जो भी अमल हम पूरे दिन में करते हैं ना, दोज एंजल्स सिट ऑन आवर शोल्डर एंड दे राइट ईच एंड एवरीथिंग. जो भी हम अच्छे काम करते हैं, इट इज नोटेड बाय द एंजल व्हिच इज सिटिंग ऑन द राइट साइड ऑफ आवर शोल्डर. एंड ऑल द बैड डीड्स व्हिच वी डू, इट इज नोटेड बाय द एंजल्स व्हिच इज सिटिंग ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ आवर शोल्डर. नाउ दीज टू एंजल्स आर नोन एज किरामन एंड कातिबीन. इन दोनों का नाम क्या है? What are the name of these angels? किरामन एंड कातिबीन are the names of those angels which sit with us all the time. Okay? Now, these are the names of the angels who are attendant on the right and left shoulder of the humans. It is not only I, it is not only you, but जितने भी लोग हैं इस दुनिया में, जितने भी humans हैं, these two angels are always sitting on their shoulder. Okay, one on right, one on left. The angel on the right is responsible for recording the good deeds and manners. As I already told you, the angel sitting on the right side of our shoulder, what they do? They write all the good manners and all the good deeds which we do the whole day. While the angel on the left side is responsible for recording the bad deeds and manners. So the angel which sits on the left side of our shoulder, it is responsible to write all the bad deeds we do the whole day. So this is not only about angels. Humne to ye jaan liya ki there are two angels which sit with us, correct, all the time. Unka naam kya hai? Kiraman and Katibin. जो राइट साइड पे बैठता है वो अच्छे अमल लिखता है और जो लेफ्ट साइड पे बैठता है वो बुरे अमल लिखता है, करेक्ट. दिस इज अबाउट एंजल. बट एक और बात यहाँ पर गौर और फिक्र करने वाली है, इस पर ध्यान देना है कि वी शुड ऑलवेज कीप इन माइंड दैट वी आर नेवर अलोन. हम इफ यू आर अलोन इन अ रूम और आप अगर कोई डीड कर रहे हैं तो नेवर थिंक दैट नोबडी इज वॉचिंग यू एंड नोबडी इज नोटिंग आउट दोज थिंग्स. फर्स्ट ऑफ ऑल अल्लाह इज वॉचिंग यू. आपको हमेशा ध्यान में रखना है, आप जो भी काम करते हैं, वेदर इट इज गुड और वेदर इट इज बैड, आपको हमेशा ध्यान में रखना है कि कोई हमें देख रहा है या नहीं देख रहा है, किसी का ध्यान हमारे ऊपर है या नहीं है, बट अल्लाह इज ऑलवेज वॉचिंग अस. दिस इज द मेजर एंड इम्पॉर्टेंट थिंग विच ईच एंड एवरी पर्सन शुड कीप इन माइंड बिफोर एंड आफ्टर डूइंग एनी डीड, वेदर इट इज गुड और बैड. ठीक है, और उसी के साथ साथ नेवर थिंक के हमारे साथ कोई नहीं है या हम जो कर रहे हैं वो कोई नहीं देख रहा है, ना कोई नोट करेगा, या छोटी से छोटी या बड़ी सी बड़ी चीज किसी से मिस हो जाएगी. डोंट थिंक दैट वी आर ऑलवेज हैविंग टू एंजल्स विद अस, जो हर एक चीज, हर एक अमल हम जो करते हैं वो लिख रहे होते हैं. सो ऑलवेज कीप दिस इन माइंड बिफोर डूइंग एनीथिंग रॉन्ग. थिंक 100 टाइम्स that Allah is watching. First of all, you should fear Allah, correct? Allah is the one who created us. So first of all, we should fear Allah that Allah hame dekh rahe hain aur us amal ka badla hame milega. And the second thing is the
angels sitting on our shoulder. They are writing down each and everything. Okay. So we should take care of not doing bad deeds. जितना हो सके हमें अच्छे deeds करना है. Okay. The next is, there are the angels that question a man after he dies in a grave. Now, हमने already देखा about angel Jibrail alayhi salam, angel Mikail alayhi salam, angel Israel alayhi salam and angel Israfil alayhi salam. फिर हमने किस angel के बारे में देखा? Kiraman and Katibin, उनके बारे में भी देखा. अब दो और angels हैं, those who will question a man in the grave. ये भी आपने सुना होगा कि कबर में सवाल करने के लिए दो फरिश्ते आएंगे. What are their names? Munkar and Nakir. Correct? ये भी आपने सुना होगा ना नाम. Very familiar. Munkar and Nakir means unknown. अब इसका नाम का मतलब क्या है? नाम का मतलब क्या है? They are unknown, unrecognized. जो unknown है, right? They are called by this because they come to the dead in a way that he or she had never seen them before. अब उनका नाम ऐसा क्या है जिसका मीनिंग ही अननोन है? Because they come in the grave, वो कब्र में आते हैं और इस तरह से आते हैं that nobody has seen them before. ठीक है? These two angels question the dead. अब हर किसी के कब्र में ये दो फरिश्ते आएंगे and they will ask the questions. These questions से भी आप familiar होंगे. क्या सवाल होगा उनका? आपका रब कौन है? Correct? Who is our Lord? Allah subhanahu wa ta'ala. Correct? The second question what they will be asking to us is, who is our Prophet? Allah ke Rasool kaun hai? Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Correct? The answer to this question is Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. And what is your book? Aapka deen kya hai? Islam. Correct? These are the three questions जो हर किसी के ग्रेव में ये दो फरिश्ते that is मुनकर एंड नकीर आकर ये तीन सवाल हर किसी से पूछेंगे. और ये तीन सवालों का जवाब हमें कहाँ से मिलेगा? कैसे मिलेगा? It will be very easy to answer these questions of those angels for the one who recites and understand the Quran. तो इससे हमें एंजल के बारे में भी पता चल गया दैट देयर आर एंजल नेम्ड मुनकर एंड नकीर जो हमसे कब्र में सवाल पूछेंगे. उसी के साथ साथ हमें एक और बात पता चल गई है कि एंजल्स आर जो एंजल्स हैं जो हमसे वो सवाल पूछेंगे उसका जवाब हमें कहाँ मिलेगा? कुरान में. करेक्ट? सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू लर्न एंड अंडरस्टैंड द कुरान. नेक्स्ट वी विल सी सम ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक्स और वो कुरान में और हदीस में कहाँ मेंशन्ड है अबाउट एंजल्स. वी आर गोइंग टू हैव अ लुक. फर्स्ट ऑफ ऑल एंजल्स आर क्रिएटेड फ्रॉम लाइट. ये हमने पहले भी देखा था दैट एंजल्स आर क्रिएटेड फ्रॉम नूर. नाउ द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड. व्हाट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड? द एंजल्स वर क्रिएटेड फ्रॉम लाइट जस्ट एज द जिन वॉज क्रिएटेड फ्रॉम अ स्मोकलेस फायर. And Adam was created as he has been defined in the Quran for you. This is a whole hadith from Sahih Muslim. What Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is saying? यहाँ पर Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ने हमें तीन बातें बताई हैं. सबसे पहले that the angels are made up of light, correct? Jinn are made up of smokeless fire, okay? And humans are made up of as they are mentioned in the Quran. कुरान में कहीं ये मेंशन है कि ह्यूमंस आर मेड अप ऑफ क्ले. कुरान में कहीं ये मेंशन है दैट ह्यूमंस आर मेड अप ऑफ वाटर. ओके? सो और भी बहुत सारे वर्सेस हैं इन विच अल्लाह हैज मेंशन हाउ ही क्रिएटेड मैन एंड एवरीथिंग. सो इस हदीस में हमें ये पता चला दैट एंजल्स आर क्रिएटेड फ्रॉम लाइट, जिन इज क्रिएटेड फ्रॉम अ स्मोकलेस फायर एंड द पर्सन एंड द ह्यूमंस आर क्रिएटेड विद एज दे आर मेंशन इन द कुरान. द सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एंजल इज they are huge in size. Angels bahut bade hote hain. Okay? The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam who said, I have been given permission to speak about one of the angels of Allah who carry the thorn. The distance between his ear lobe and shoulder. Hamari ears aapne dekha hai?
और हमारे शोल्डर्स भी आपने देखे हैं राइट, उसके बीच में कितना छोटा सा गैप होता है करेक्ट। बट व्हाट प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज सेइंग कि उनको एक परमिशन मिली है टू स्पीक अबाउट द एंजल ऑफ अल्लाह जिनका डिस्टेंस फ्रॉम ईयर लोब एंड शोल्डर इज इक्विवेलेंट टू 700 इयर्स जर्नी। तो आप ये इमेजिन कर सकते हैं कि हम इंसानों का ईयर और शोल्डर कितना पास पास है ना, बहुत छोटी सी गैप होती है, बट फरिश्तों के सिर्फ कानों से लेकर के कंधों के बीच का गैप 700 इयर्स की जर्नी के सिमिलर है, इक्विवेलेंट इन द सेंस सिमिलर है। तो आप इससे ये पता लगा सकते हैं कि उनका साइज कितना बड़ा होगा, यू कैन जस्ट इमेजिन राइट। The messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, describing about Jibreel alaihi salam. Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam ne kya describe kiya about Jibreel alaihi salam? That I saw Jibreel alaihi salam descending from heaven, and his great size filled the space between heaven and the earth. आसमान और जमीन की वो जगह पूरी हो गई थी, इतना बड़ा साइज था जब प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अलैहि सलाम को आसमान से उतरते देखा था। तो इस हदीस से भी हमें ये पता चल जाता है, इन दोनों हदीस से हमें ये पता चलता है कि दे आर ह्यूज इन साइज, उनका साइज बहुत बड़ा है, वी कांट इवन इमेजिन। ओके, नेक्स्ट इज द थर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स वी आर विच वी आर गोइंग टू सी अबाउट एंजल इज दे पोजेस विंग्स, उनके विंग्स होते हैं। और वो विंग्स कैसे होते हैं, सी In Quran, what Allah Ta'ala has mentioned, praise be to Allah who created the heavens and the earth, who made the angels messengers with wings. Unko Allah Ta'ala ne wings diya hai. Aur ye baat Allah Ta'ala ne Quran mein mention ki hai. Aur kitne wings hai? 2, 3, or 4 pairs. Theek hai? 2 pairs in the sense, 2. Theek hai? 2 wings. 3 विंग्स या 4 विंग के पेयर्स हैं। ऐड टू द क्रिएशन एज ही प्लीजेस फॉर अल्लाह हैज पावर ओवर ऑल थिंग। तो इस पूरी आया से हमें क्या पता चल रहा है, दैट द एंजल्स आर हैविंग विंग्स इन पेयर, ठीक है, 2, 3, और 4 करेक्ट। सी द नेक्स्ट व्हाट प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज सेइंग, द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सॉ जिब्राइल अलैहि सलाम इन हिज ट्रू फॉर्म, he had 600 wings. yahan pe kya mention hai, that messenger of allah sallallahu alaihi wasallam saw jibril alaihi salam, aur jibril alaihi salam ke kitne wings the, there were 600 wings, each of which covered the horizon, they fell from his wing, aur unke jo wings the usme se jewels, motiyan, pearls and rubies gir rahe the, and only allah knows about them, aur allah taala hi unke bare mein jante hain। तो ये पूरे इस कुरान की आयत से भी हमें ये पता चल गया दैट द एंजल्स आर हैविंग विंग्स, और प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह से जिब्राइल अलैहि सलाम का डिस्क्रिप्शन दिया है उस तरह से भी हमको ये पता चल जाता है कि द एंजल्स आर हैविंग विंग्स। नेक्स्ट वी विल सी दे नेवर गेट टायर्ड ऑफ वर्शिपिंग अल्लाह, दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द मेजर एंड इम्पॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एन एंजल अनलाइक वी ह्यूमंस। क्या है वो, दे ग्लोरीफाई हिम डे एंड नाइट नेवर वेवरिंग। ये आयत कुरान में मेंशन है कि वो दिन और रात अल्लाह की इबादत करते हैं, पाकी बयान करते हैं विदाउट वेवरिंग, मतलब बिना थके, दे नेवर गेट टायर्ड, दे नेवर गेट बोर्ड। ओके, सी वन मोर वर्स ऑफ कुरान, इट इज गिवन, फॉर इन द प्रेजेंस ऑफ योर लॉर्ड एंड दोज हु सेलिब्रेट हिज प्रेज बाय डे एंड नाइट, and they never become tired nor feel themselves about it. वो as हमने पहले भी देखा था क्या काम है angels का, it is to glorify Allah, it is to worship Allah, ठीक है, वो दिन और रात पूरा time खाली Allah की इबादत करते रहते हैं। This is one of the characteristics of angels. But एक और बात हमारे लिए जानना जरूरी है कि वो कभी थकते नहीं है, they never get tired, ना वो कभी बोर होते हैं इस काम से। ओके, नेक्स्ट वी विल सी सम, यस, एनीवन वुड लाइक टू से एनीथिंग? नो नो, ओके ओके, लेट अस कंटिन्यू।
Now we are going to see some of the Quranic verses. कुछ कुरान की आयत हम देखेंगे जिसमें अल्लाह ताला ने एंजल्स के बारे में मेंशन किया है. ठीक है, इन शॉर्ट वी विल सी देर आर मेनी, बहुत सारी आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने फरिश्तों के बारे में मेंशन किया है. ठीक है, बट आज लेक्चर में हम दो या तीन ऐसी आयतें देखेंगे जहां पर अल्लाह ताला ने फरिश्तों का मेंशन किया है. व्हाट आर दे? सी दिस इज फ्रॉम सूरह मरियम, दैट इज सूरह नंबर 19 एंड फ्रॉम द आयत नंबर 64. व्हाट अल्लाह ताला इज सेइंग दैट जिब्राइल सेड एंड वी एंजल्स डिसेंड नॉट एक्सेप्ट बाय द ऑर्डर ऑफ अल्लाह. एंजल्स are descended with the order of Allah, correct? Yes. To him long that before us and that behind us and what is in the between. So, हमसे पहले जो है, हमसे बाद में जो है, हमारे बीच जो है, वो सब अल्लाह ताला जानते हैं and Allah is your Lord. Okay? तो यहाँ पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम, यहाँ पर अल्लाह ताला ने बताया है कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम क्या बोल रहे हैं कि हम अल्लाह ताला के हुक्म से ही हैं. Okay? Next, we will see from Surah Al-Isra, that is Surah number 17 from the Quran, and in Ayat number 61, what Allah Ta'ala is saying, and when we said to the angels, jab farishton se kaha gaya ki Adam alayhi salam ko sajda karo, and they prostrated, matlab unhone sajda kar liya, except for Iblis. Aapne ye story bhi suni hogi na, that when Allah created man, jab Allah ne Adam alayhi salam ko paida kiya, पैदा करने के बाद उन्होंने क्या कहा, फरिश्तों से कहा कि सजदा करो. ओके, तो फरिश्तों ने क्या किया, फरिश्तों ने सजदा कर लिया, बट जो इब्लीस था, जो शैतान था, उसने रिफ्यूज कर दिया, उसने आदम को सजदा नहीं किया. रिफ्यूज कर दिया इन द सेंस उसने अल्लाह के ऑर्डर को रिफ्यूज कर दिया, राइट? तो वो Should I prostrate to one who created from the clay? अब वो शैतान ने, उस इब्लीस ने मना क्यों कर दिया? क्योंकि वो तकबूर में था. उनका ये तकबूर था कि we are made up of fire. Why should I prostrate the one who is made up of clay? तो उसने वहाँ पे तकबूर दिखाया. उसने वहाँ पे pride दिखाया. Correct? So इस आयत से भी हमें पता चल गया that angels को जब कहा गया कि आदम अलैहिस्सलाम को prostrate करो, मतलब सजदा करो, तो angels did that, but इब्लीस ने इनकार कर दिया. See one more ayat. We do not send down the angels except with the truth. What Allah Ta'ala is saying in the Quran कि हमने angels को हक के साथ उतारा है. The one, the thing which is truth, जिसमें सच्चाई है. And the disbelievers would not be reprieved. इसमें भी हमें, this whole ayat में Allah Ta'ala ने जो starting में बात बोली है, वही, that is much important for us to understand about the angels, that Allah ने angels को भेजा है with truth, सच्चाई से भेजा है और हक के साथ भेजा है. Okay, see one more ayat we will see from the Quran, that is from Surah An-Nahl, that is Surah number 16 from the Quran, and in ayat number 2, what Allah Ta'ala is saying, He sent down the angels, Allah Ta'ala has sent down the angels with the inspiration of His कमांड. ओके, अल्लाह ताला ने उनको कमांड दिया है, उनको अपनी इंस्पिरेशन ऑफ कमांड से भेजा है. अपॉन होम ही विल्स ऑफ हिज सर्वेंट, टेलिंग देम. और उनको क्यों भेजा है, टू वार्न दैट देयर इज नो डाइटी एक्सेप्ट मी, सो फियर मी. और किस लिए भेजा है उनको, To warn that there is no deity, there is no God except Allah, and no other God is worthy of worship except Allah. Okay? So this is what we got to know whole thing about the angels. First of all, angels are created by Allah. We saw angels can't eat, they can't drink, they can't sleep. Angels are created just to, they are pure from all the sins. करेक्ट, दे नेवर डू मिस्टेक्स. और वो क्या करते हैं, वो वही काम करते हैं जो अल्लाह ताला उनको कमांड करते हैं, एंड दे नेवर डिसओबे अल्लाह, राइट? एंड एंजल्स, व्हाट दे डू, दे वर्शिप अल्लाह, दे ग्लोरीफाई अल्लाह ऑल द टाइम, राइट?
और हमने और कौन सी चीजें देखी, दैट दे आर क्रिएटेड फ्रॉम लाइट, दे आर ह्यूज इन साइज और दे पोजेसेस विंग्स, उनके पास विंग्स होते हैं, दे नेवर गेट टायर्ड, दे नेवर गेट बोर्ड ऑफ वर्शिपिंग अल्लाह, और भी सारी चीजें जो आज हमने देखी। और वो और कौन से स्पेशल हमने एंजल्स के बारे में आज पढ़ा, दैट इज एंजल जिब्राइल अलैहिस्सलाम, हमने देखा ना कि अल्लाह ताला ने उनको क्या स्पेशल टास्क दिया था। वी सॉ अबाउट एंजल एंजल मिकाइल अलैहिस्सलाम, वी आल्सो सॉ अबाउट एंजल इज़राफ़ील अलैहिस्सलाम, वी आल्सो सॉ द एंजल अबाउट, वी आल्सो सॉ द एंजल इज़राइल अलैहिस्सलाम, करेक्ट, and we saw kiraman and katibun, the one who is always sitting on our shoulders writing good and bad deeds of us, correct, we also saw about munkar and nakir, those who will come to a grave and ask the question to a person, correct, so these all are the special angels jinke bare mein aaj humne dekha. अब इन आर नेक्स्ट प्रेपरेटरी क्लास हमने आज जो फोर फेमस एंजल्स देखे ना, दैट इज जिब्राइल अलैहिस्सलाम, मिकाइल अलैहिस्सलाम, इज़राइल अलैहिस्सलाम एंड इज़राफ़ील अलैहिस्सलाम, इनके बारे में हम अपने नेक्स्ट प्रेपरेटरी क्लास में और ज्यादा पढ़ेंगे कि कौन से ऐसे स्पेशल टास्क अल्लाह ने उनको असाइन किए हैं और वो उस टास्क को कैसे जो है कम्प्लीट करते हैं. ओके, नाउ नेक्स्ट, सिंस we have started with this course, that is Diniyat activity course, is course mein we have already started completing with the 99 names of Allah, and jitne bhi weeks pass ho gaye hain we always take 5 names of Allah and we learn them, theek hai, so we have already completed with the 55 names of Allah complete ho gaye. In our today's preparatory class 12 we are going to see the next 5 names of Allah. Okay, so the first name for today which we are going to see is Al-Hamid. The meaning of it is the praiseworthy, the one who is worthy of all the praises, correct, jo tareef ke qabil hai, Al-Hamid. The second name for today which we are going to learn is, that is 57th name, that is Al-Muhsin, the all enumerating and the counter. The third name for today which we are going to learn is Al-Mubdi, that is the originator, the initiator, the one who originates, correct. The fourth name for today which we are going to learn is Al-Mu'id, the meaning is the restorer, the reinstarter, correct. The last name for today which we are going to learn is Al-Muhyi, the giver of life, the one who gives life, whether it is animals, plants, trees, humans and etc, correct. What are the 5 names? Al-Hamid, Al-Muhsi, Al-Mubdi, Al-Mu'id and Al-Muhayi. These are the 5 names of Allah. I hope you understood. Is there any doubt? No ma'am. Aapko sab samajh mein aaya? जी मुझे थोड़ा सा समझ आया. थोड़ा सा समझ में आया, ओके. आपको कुछ डाउट है, क्या नहीं समझ में आया आपको, आप बता सकते हैं ताकि मैं आपको वापस से थोड़ा बहुत समझा दूं ताकि आपको पूरा पूरा समझ में आ जाए. सिक्स पिलर्स ऑफ इस्लाम. ओके, आपको वो नहीं समझ में आया. ओके, हाँ. मैं वापस से रिपीट करती हूँ. आपको पता होगा ना, देर आर 5 पिलर्स ऑफ इस्लाम. पिलर्स का मतलब क्या होता है? फाउंडेशन. मतलब अगर हम मुस्लिम हैं, अगर हम ईमान लेकर आए, मैं आपको बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में एक्सप्लेन कर रही हूँ, ठीक है. अगर हम ईमान लेकर आए हैं, हम लोग मुस्लिम्स हैं, करेक्ट, वी आर बॉर्न इन अ मुस्लिम फैमिली, है ना. तो मुस्लिम होने के नाते हमारे लिए जरूरी है कि 5 चीजों को हम फॉलो करें, ठीक है. अल्लाह ताला ने हमें 5 ऐसी चीजें दी हैं जिसको अल्लाह ताला ने हम पर फर्ज कर दिया, मतलब आपको ये करना ही करना है, ठीक है. तो उन 5 चीजों में से सबसे पहली चीज क्या है? तौहीद. मतलब अल्लाह ताला ने हमसे कहा है दैट देयर इज नो गॉड. सबसे पहले हमारे लिए ये समझना जरूरी है कि अल्लाह के सिवा और कोई गॉड नहीं है. ओके, अल्लाह इज वन, ठीक है. सबसे पहली चीज, अगर हम मुस्लिम हैं तो सबसे पहली चीज हमें क्या फॉलो करना है, के कोई और गॉड नहीं है एक्सेप्ट अल्लाह. ओके,
सेकेंड थिंग अल्लाह ताला ने जो दूसरी चीज हमसे कही है वो है नमाज। ठीक है, आपको पता होगा ना कि दिन में 5 वक्त हम नमाज पढ़ते हैं। हाँ, अल्लाह ने हमको बोला है कि आपको 5 वक्त नमाज जो पढ़नी है वो कंपलसरी है। ठीक है, अगर हम मुस्लिम हैं, अगर हम अल्लाह पे बिलीव करते हैं, अगर हम अल्लाह पर यकीन रखते हैं, तो हमारे लिए जरूरी है कि हम 5 वक्त की नमाज पढ़े। ठीक है, द थर्ड थिंग इज हमें अल्लाह ताला ने हमें जो फर्ज मतलब हमें बता दिया है कि ये चीज फर्ज है वो है रोजा। मतलब अगर हम मुस्लिम हैं, अगर हम ईमान लेकर आए हैं, तो हमारे लिए जरूरी है कि हम रोजा भी रखें। ठीक है, रमजान का महीना आता है, आपको पता है ना, वी कीप 30 फास्ट। हाँ, फिर हम रोजा रखते हैं, उसके बाद फिर हम ईद मनाते हैं, तो वो चीज हमारे ऊपर फर्ज है कि हमें वो रोजे रखना है। ठीक है, नेक्स्ट इज ज़कात, चैरिटी, हम कह सकते हैं सदका, थोड़ा बहुत जो हम खर्च करते हैं। ठीक है, दैट इज कॉल्ड सदका। तो अगर हम मुस्लिम हैं, अगर हम अल्लाह पे ईमान लेकर आए हैं, तो हमारे लिए ये भी जरूरी है कि हम सदका दें। एंड द लास्ट थिंग इज हज, 5 पिलर्स है, उसमें से लास्ट वाला क्या है, हज। अगर हमारे पास पैसे हैं, अगर हमारे पास ताकत है, तो हम हज कर सकते हैं। तो ये जो 5 चीजें अल्लाह ताला ने बताई है, ये हमारे लिए कंपलसरी है, मतलब हमको करना ही करना है, तभी हम मुस्लिम कहलाएंगे, तभी हम ईमान वाले कहलाएंगे। ठीक है, इतना आपको समझ में आया? यस बेटा शबनम, आपको समझ में आया? हाँ, समझ में आया। हाँ, अब जो आज हमने पढ़ा दैट आर एंजल्स, जो आज हमने पढ़ा, हमने फरिश्तों के बारे में पढ़ा। ये तो हमने देखा कि इस्लाम के पिलर्स क्या है, ये मैंने आपको एग्जांपल बताया कि आपको समझ में आए कि पिलर्स का मतलब क्या होता है। पिलर्स का मतलब ये होता है, अगर हम इन चीजों को फॉलो करेंगे तभी हम मुस्लिम और ईमान वाले कहलाएंगे। तो सेम इसी तरह से अगर हम ईमान लाते हैं, अगर हम बिलीव करते हैं, तो हमारे लिए जरूरी है उन 6 चीज पर यकीन करना। और उसमें से क्या था, सबसे पहले अल्लाह पर यकीन रखना। हमने अल्लाह को देखा नहीं है कभी, राइट, किसी ने नहीं देखा है, करेक्ट, बट स्टिल हम बिलीव करते हैं ना कि अल्लाह ताला है, अल्लाह ताला हमें देख रहे हैं, अल्लाह ताला हमारी मदद कर रहे हैं, राइट। तो इसे हाँ, कि उन पर यकीन रखना कि अल्लाह ताला है, इस बात पर यकीन रखना। दूसरी चीज, हमने फरिश्तों को भी नहीं देखा है ना, हमें पता भी नहीं है कि कितने फरिश्ते हैं, कहाँ हैं, क्या कर रहे हैं। फरिश्तों को हमने ना कभी फील किया है, ना कभी टच किया है, ना कभी देखा है, लेकिन फिर भी हमें उन फरिश्तों पर ईमान लाना है कि अल्लाह ताला ने कुरान में मेंशन किया है कि उन्होंने एंजल्स को बनाया है, उन्होंने एंजल्स को पैदा किया है। तो अगर हम अल्लाह पर यकीन रखते हैं, अगर हम ईमान वाले हैं, तो हमारे लिए जरूरी है कि हम एंजल्स और फरिश्तों पर भी यकीन रखें। ठीक है, थर्ड थिंग हमने क्या देखी थी, उस किताब पर ईमान लाना, द बुक विच अल्लाह हैज गिवन टू अस। और कौन सी किताब है जो अल्लाह ताला ने हमें दी है, कुरान, करेक्ट। तो उस बुक पर भी ईमान लाना कि वो अल्लाह ताला की किताब है, जो कुछ उसमें मेंशन है वो सब अल्लाह ताला ने हमें बताया है, और उन चीजों को हमें क्या करना है, फॉलो करना है। ठीक है, कुरान इज फॉर दी गाइडेंस, है ना, हमें गाइड करता है ना, सही क्या है, गलत क्या है। कुरान जब हम पढ़ते हैं और उसको समझते हैं, तो ही हमें पता चलता है ना कि हमें कौन से रास्ते पर चलना है, सिरातल मुस्तकीम कौन सा है। अगर हम अच्छे रास्ते पर चलेंगे तो हम जन्नत में जाएंगे, अगर हम बुरे रास्ते पर चलेंगे तो हम जहन्नुम में जाएंगे, है ना। तो ये सारी चीजें हमें कुरान में मेंशन करके अल्लाह ताला ने हमें बताई है। इसी तरह से एक और हमने देखा था कि हमें अल्लाह के रसूलों पर भी ईमान लाना है, करेक्ट। हम किसकी उम्मत है, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, राइट। Yes. तो उन्हीं उसके साथ साथ और भी जितने सारे प्रॉफिट्स हैं जिनको अल्लाह ताला ने भेजा था, उन सब पर हमें यकीन रखना है। ठीक है, जब हमने किसी एक प्रॉफिट को देखा नहीं है, करेक्ट, बट हमने उनके बारे में सुना है, उनकी हदीस से हमें बहुत सी चीजें पता चलती हैं, हमें उनकी सुन्नत से बहुत सारी चीजें पता चलती हैं, तो उस पर भी ईमान लाना हमारे लिए जरूरी है। अगर हम अपने आप को मुसलमान कहते हैं, अगर हम अपने आप को मुस्लिम कहते हैं, और अगर हम कहते हैं कि हम अल्लाह पर ईमान लाए हैं, तो इट इज इक्वली इम्पॉर्टेंट कि हम
उनके फरिश्तों पर, उनकी किताब पर, डे ऑफ जजमेंट पर मतलब जो आखिरत का दिन होगा उस पर, जन्नत पर, जहन्नम पर, और भी जो चीजें हमने देखी हैं, नहीं देखी हैं, उन सारी चीजों पर हम ईमान लेकर आए। ठीक है, तो मेरा ये बताने का मकसद ये था कि आज जो हमने एंजल्स के बारे में पढ़ा वो हम क्यों पढ़ रहे हैं, बिकॉज ये हमारे लिए जरूरी है अगर हम मुसलमान हैं, अगर हम अल्लाह पर और उनके रसूल पर ईमान लेकर आए हैं, तो हमारे लिए जरूरी है फरिश्तों पर भी यकीन रखना। और फरिश्तों पर हम यकीन कैसे रख सकते हैं जब हम उनके बारे में सारी चीजें जानते होंगे। करें, अब आपको समझ में आया या अभी भी कोई डाउट है? हाँ, समझ में आया। और भी कोई डाउट है आपको या आपको बाकी सब समझ में आया? समझ में आया। बहुत इजी सा था। एंजल्स क्या है, आपको ज्यादा नहीं समझ में आ रहा है, कुछ डाउट लग रहा है, तो छोटी छोटी चीजें आप खाली नोट कर लीजिए दैट एंजल्स को क्या है, अल्लाह ताला ने बनाया है। ठीक है, हम एंजल्स को काउंट नहीं कर सकते हैं। ओके, अल्लाह ताला ने एंजल्स को कोई जेंडर नहीं दिया है। ठीक है, ना वो गर्ल है ना वो बॉय है। ठीक है, और भी जो छोटी छोटी चीजें थी हमने क्या डाउट है। हाँ बेटा बताओ। एंजल्स हमको प्रोटेक्ट करेंगे क्या? Yes, angels, ऐसे मैंने आपको बताया ना कि हर एक एंजल को अल्लाह ताला ने कुछ स्पेशल टास्क दिया है। ठीक है, हमने देखा ना कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम का क्या टास्क था, मुनकर नकीर का क्या टास्क है, कि रामनन कातिबुन का क्या टास्क है। उसी तरह कुछ फरिश्ते ऐसे भी हैं जो हमें प्रोटेक्ट करते हैं, तो वो इट डिपेंड्स कि अल्लाह ताला ने किसको कौन सा टास्क दिया है। ठीक है, ठीक है। और क्या है, और क्या देखा हमने? फरिश्ते खा नहीं सकते, पी नहीं सकते, करेक्ट, और वो सो भी नहीं सकते। ठीक है, हम इंसानों की तरह वो नहीं है, राइट? हम इंसान अपने मन से कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन फरिश्ते कुछ नहीं कर सकते विदाउट अल्लाह ऑर्डर। जब तक अल्लाह ताला उनको ऑर्डर नहीं करेंगे तब तक वो कुछ नहीं कर सकते, और वो अल्लाह ताला की नाफरमानी कभी नहीं करते हैं, कभी डिसोबे नहीं करते हैं अल्लाह को। अल्लाह ताला जो कमांड देते हैं, जो बोलते हैं, वो हमेशा उसको फॉलो करते हैं। ठीक है, यस। फरिश्ते कहाँ रहते हैं? फरिश्ते दे आर ऑल ओवर, बट हम उनको काउंट नहीं कर सकते। दे आर ऑल्सो इन द हेवन, इन द स्काई, और कई बार ऐसा होता है कि वो हमारे आसपास भी होते हैं लेकिन हम उन्हें देख नहीं सकते। दिस इज वन ऑफ द स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स अबाउट एंजल, कि हम एंजल को देख नहीं सकते, वो हम इंसानों की आंखों से इनविजिबल है। ओके, ओके। दे आर मेड अप ऑफ लाइट, हमने ये भी देखा था कि अल्लाह ताला ने उनको लाइट से बनाया है, उनके विंग्स होते हैं, है ना, और वो अल्लाह ताला की इबादत करते हैं और कोई और कुछ नहीं करते हैं। जैसे हम इंसान बहुत कुछ करते हैं ना, पढ़ते हैं, लिखते हैं, खेलते हैं, खाते पीते सोते सब कुछ करते हैं, बट एंजल्स व्हाट दे डू, दे ऑलवेज वर्शिप अल्लाह। ठीक है, तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जो आपको नोट करनी है अगर आप एंजल्स के बारे में और डिटेल में जानना चाहते हैं तो। ओके, ओके, अंडरस्टूड, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। एनी अदर डाउट? नो। ओके, ओके, तो दुआ पढ़ लेते हैं। ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته جزاك الله خيرا كثيرا take care of yourself take care of your parents okay okay